देवीदयाल सोलर रेफ्रिजरेटर में मैनुअल डिफ्रॉस्टिंग का ऑप्शन दिया हुआ है, जिसमें कि आप एक बार रेफ्रिजरेटर को बंद करने के बाद अंदर के सब सामान निकाल लें और अंदर की जमी हुई बर्फ़ पूरी तरह से पिघल जाने के बाद उस पानी को अंदर दिए हुए प्लग को खींच के और बाईं तरफ नीचे दी हुई स्क्रू को अनस्क्रू करके पानी निकाल सकते हैं, जिससे कि रेफ्रिजरेटर साफ़ रहे।